हाय गाइस। विनर हो गया ये सुशांत। ये चूतिया विनर नहीं हो पाया। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। गाइस मैं तो विनर हो गया। देखो मेरे को एक कार्ड मिला है बट विनर हो गया मैं। ये देखो मैं विनर हो गया। ये साला विनर भी नहीं हुआ है। इसको चलाने के लिए भी नहीं आता है। करने जा रहा हूँ। ये टिकट का रिसर्च खत्म हो गया। मैं रिसर्च करके आता हूँ। जब तक बाय। आप लोग आना चाहते हो तो इधर आ सकते हो। मैं लोकेशन डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बट आप लोग आके इधर से देखो नज़ारा कितना अच्छा है। कुछ भी खेल सकते हो। इसमें टिकट लेना पड़ता है, रिसर्च करना पड़ता है। हाँ बट आंसर जुआ नहीं कह सकते। ये तो चूतिया एक नंबर का। जुआ के बारे में सोचना है। क्या कार्ड रिसर्च हो गया। अभी नेक्स्ट गाड़ी चलाने जा रहे हैं हम लोग। मॉन्स्टर कार देखना। फाइनली जा रहे हैं हम लोग मॉन्स्टर कार चलाने के लिए। अभी कार्ड वार्ड रिसर्च हो गया, सब कुछ रेडी हो गया। अभी देखते हैं पीछे की तरफ।
चल आगे हम लोग अभी दिखाते हैं कौन सा गाड़ी चलाने वाले हैं हम लोग। ये तो मैं लाइफ में फर्स्ट टाइम में इसका एक्सपीरियंस लेने वाला हूँ। देखो आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये वाला अभी चलाने वाला है। वो अभी हेलमेट वगैरह पहन के आते हैं, पहन के आके आपको मिलते हैं। बाय। अब जा रहे हैं, देखते हैं जल्दी से जाके आपको दिखाते हैं। भाई मचाएंगे रुको ब्रो। ये देखो चलाने वाला है। वही देखिए एक्सीलेटर। अभी मचाएंगे दोनों हम लोग प्लान। इसको तो भाई घुमाएगा देखो। सब निकालना पड़ेगा। मज़ा तो इतना आया है क्या ही बोलूं। सब निकलते हैं पहले।
सब कुछ निकलना पड़ेगा, सब कुछ निकलना पड़ेगा। बाय फुल वॉचिंग, सब कुछ निकलते हैं पहले। गाइस अभी क्या हो गया, हम दोनों चूतिया बन गए क्योंकि धीरे धीरे चला रहे थे, पूरा पोपट हो गया। हम लोग धीरे धीरे जैसे अपने बाप का प्रॉपर्टी है बहुत तेज हो रहा है वैसे ही चला रहे थे। बट ये देख के तो अभी ऐसा लग रहा है कि हम लोग मतलब फुल्ली चूतिया बन गए। देखते हैं नेक्स्ट टाइम आएंगे फिर बाद में हम लोग भी बताएंगे। ओ सब कुछ खेल सकते हैं ब्रो, लुक एट मैन। Oh, bro, nice.